بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میرے عزیز طالب علموں کیسے ہیں آپ سب امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے میں سر سید چلڈرن اکیڈمی کی ایک معلمہ ہوں اور میرا نام رابعہ عقیل ہے میرا مضمون اسلامیت ہے اور میری جماعت سوم ہے ہمارے اسکول نے حالات کے پیش نظر آن لائن کلاسز کا اہتمام کیا ہے اور اسی سلسلے میں یہ ہماری پہلی کلاس ہے آن لائن کلاسز کا لیکچر نمبر ایک ہے آج کا ہمارا اور اب میرے ہاتھوں میں آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ کلاس ہوم کی اسلامیت کی کتاب ہے آپ لوگ تمام بچے اسلامیت کی کتاب نکال لیجئے کتاب کا صفحہ نمبر 6 نکال لیجئے نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو بچوں آج کا ہمارا عنوان ہے توحید رسالت اور آخرت میرے عزیز طالب علموں آپ کو یہ کتاب کا اپنا صفحہ نمبر 6 نظر آ رہا ہوگا جس میں ہمارا عنوان ہے توحید رسالت اور آخرت تو سب سے پہلے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ توحید کیا ہے توحید کا مطلب کیا ہے توحید کے معنی کیا ہیں تو سب سے پہلے میں مطلب بتاتی ہوں آپ کو توحید کا مطلب ہے لا الہ الا اللہ اور اس کے معنی ہیں اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں یعنی میرے پیارے بچوں آپ سب جانتے ہیں کہ ہم سب ایک اللہ کے ماننے والے ہیں اور اللہ ایک ہے اس کا کوئی شریک نہیں نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا تمام کائنات کا مالک اللہ تعالیٰ ہے زمین آسمان سورج چاند ستارے فرشتے اور انسانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہے وہی سب کا خالق اور مالک ہے اور ان ساری باتوں پر یقین کرنا توحید پر یقین کرنا کہلاتا ہے یعنی ایک سچا مسلمان ہونے کے لیے توحید پر دل سے یقین کرنا بہت ضروری ہے اللہ تعالیٰ پوری کائنات کا مالک ہے سب کا خالق ہے باقی سب مخلوق ہیں اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں بلکہ سب اللہ تعالیٰ کے محتاج ہیں اور یہ ساری باتیں توحید کی باتیں ہیں توحید کا دل سے یقین کرنا مسلمان ہونے کے لیے بے حد ضروری ہے توحید کے بعد میں آپ کو رسالت کے معنی بتاتی ہوں لفظ رسل سے رسول اور رسول سے رسالت نکلا ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں اللہ تعالیٰ کی محبت کا اندازہ ہم اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج پر بلوایا اور نماز کا تحفہ دیا تب اللہ تعالیٰ نے اپنے نام کے ساتھ اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام جوڑ دیا یعنی جب تک ہم لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد الرسول اللہ نہیں پڑھتے ہمارا کلمہ مکمل نہیں ہوتا مسلمان ہونے کے لیے لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد الرسول اللہ پڑھنا بہت زیادہ ضروری ہے جب تک ہم لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد الرسول اللہ نہیں پڑھیں گے ہمارا کلمہ مکمل نہیں ہوگا اور ہم ایک مسلمان بھی نہیں کہلائیں گے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے دنیا میں اپنے رسول بھیجے اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کر کر ہی دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کی جا سکتی ہے
प्यारे बच्चों, इस बात का दिल से यकीन करना कि अल्लाह एक है और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं, तौहीद और रिसालत पर यकीन करना कहलाता है। और जब तक हम तौहीद और रिसालत पर यकीन नहीं करेंगे, ईमान नहीं लाएंगे दिल से, हम एक मुसलमान नहीं कहलाए जा सकते। मुसलमान होने के लिए तौहीद के साथ रिसालत पर यकीन रखना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मेरे अज़ीज़ तालिबे इल्मों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब नहायत दिलचस्पी से मेरे हर बात को सुन रहे होंगे। तौहीद और रिसालत के बाद अब मैं आपको आखरत का मतलब बताती हूँ कि आखरत दरअसल है क्या। आखरत का मतलब है मौत के बाद दूसरी ज़िंदगी, यानी हर एक को मौत आएगी और ये दुनिया, ये ज़िंदगी एक दिन ख़त्म हो जाएगी, फना हो जाएगी। मौत के बाद एक हमेशा रहने वाली ज़िंदगी शुरू हो जाएगी जो कभी ख़त्म नहीं होगी। उस ज़िंदगी को कहते हैं आखरत की ज़िंदगी। अल्लाह ताला के नेक बंदों की कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग होगी और गुनाहगारों की कब्र जहन्नुम के एक गढ़ों में से गढ़ा होगी। ये दुनिया एक दिन ख़त्म हो जाएगी, सब लोग मर जाएंगे। इसके बाद अल्लाह ताला दोबारा सबको ज़िंदा फरमाएगा। इस दिन को क़यामत का दिन कहते हैं। तमाम लोग एक मैदान में जमा होंगे और उस मैदान को मैदान महशर कहते हैं। नेक लोगों के आमाल नामे उनके सीधे हाथों में होंगे और उनके चेहरे नूर से चमक रहे होंगे, और गुनाहगार लोगों के आमाल नामे उनके उल्टे हाथों में होंगे और उनका चेहरा सियाह हुआ होगा। नेक लोगों को अल्लाह ताला जन्नत में भेजेगा और गुनाहगार लोगों को अल्लाह ताला जहन्नुम में भेजेगा। आप लोगों को एक बात मैं और बताती चलूं, क्या आप जानते हैं कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला से हमें कौन बख्शवाएगा, हमें कौन जन्नत में भेजेगा, हमारी कौन सिफारिश करेगा अल्लाह ताला से? आप नहीं जानते होंगे तो मैं आपको बताती हूँ। क़यामत के दिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों को अल्लाह की बारगाह में बख्शवाएंगे, सुभानअल्लाह, और जन्नत में लेकर जाएंगे। क्योंकि आप सब जानते हैं कि अल्लाह ताला प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को कभी रद्द नहीं कर सकते। अल्लाह ताला उनकी बात को सुनेंगे, मानेंगे और तमाम मुसलमानों को जन्नत में भेज देंगे। प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि मैंने आपको तौहीद, रिसालत और आखरत के बारे में जो कुछ भी समझाया, अच्छी तरह आपको समझ में आ गया होगा। मेरे अजीज़ तालिबे-ए-इल्मों, अब तक मैंने आपको सबक तौहीद, रिसालत और आखरत के बारे में समझाया कि आखिर तौहीद, रिसालत और आखरत क्या है। अब बारी आती है हमारी कापी की, तो आप लोग अपनी इस्लामियत की कापी निकाल लीजिए ताकि उसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा समझा सकूं। इस्लामियत की कापी निकालने के बाद जब आप पहला पेज खोलेंगे तो आप लोगों को पहला पेज नज़र आएगा फहरिस्त का। उसे छोड़ दीजिए फहरिस्त के पेज को। फर्स्ट पेज पर आइए, वो आपका पेज होगा शनाख्त का, जिसमें आप लिखेंगे अपना नाम, वल्दियत, जमात, अपना मजमून। ये लिखने के बाद अगले पेज पर आपने निकाते अव्वल की हेडिंग डालनी है, यानी फर्स्ट पेज पे शनाख्त आपकी, सेकंड पेज पर निकाते अव्वल की हेडिंग, और थर्ड पेज आप छोड़ दीजिएगा क्योंकि इंशाल्लाह जैसे ही हमारे स्कूल ओपन होंगे और हमारी पढ़ाई स्कूल में स्टार्ट होगी तो आपकी जो उस्तानी होगी इस्लामियत की, वो वहाँ पर आपकी मिकाते अव्वल की आउटलाइन जो होगी वो उसे चस्पा कर देगी। इस तरह आपके तीन पेज कंप्लीट हो जाएंगे। चौथे पेज पर आपने क्या काम करना है, इसके लिए अभी थोड़ा सा रुक जाइए। पहले मैं आपको कापी के सफर नंबर 4 पर आपने जो करना है उसे मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताती हूँ। पहले आप लोग घर का काम लिख लीजिए। आज का हमारा घर का काम है सबक तौहीद, रिसालत और आखरत की बुलंद ख्वानी करें। तो मेरे अजीज तालिबे-ए-इल्मों, सबसे पहले जो आज मैंने आपको सबक पढ़ाया है तौहीद, रिसालत और आखरत, उसको एक बार पढ़े, दो बार पढ़े, तीन बार पढ़े, पढ़ते रहिए ताकि जितना आप पढ़ेंगे आपकी समझ में उतना आता रहेगा। उसके बाद आप लोग अपनी इस्लामियत की कापी निकालिए जो कि मैंने आपको
शुरू के 3 सफात का काम समझाया है। चौथे सफे पर जो काम करना है वो आपने करना है सबक का सफा उन्वान लिखना है, यानी आज का हमारा सबक तौहीद रिसालत और आखिरत का आपने सफा उन्वान बनाना है। यहाँ पर हमारा आज का घर का काम भी इख्तिताम पर होता है और हमारा लेक्चर नंबर 1 भी इख्तिताम पर पहुँचता है। उम्मीद करती हूँ मैंने आपको जितना पढ़ाया समझाया आपकी समझ में अच्छी तरह आ गया होगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और आइंदा की ऑनलाइन क्लास के साथ हम फिर हाजिर होंगे। आज के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।